डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम मोहम्मद बाकर है, ये मेरा थर्ड क्वार्टर का टेस्ट है। तीसरा टेस्ट है आपका, शाबाश। अच्छा बेटा, एक क्वेश्चन आपसे पूछना है। आप मुझे ये बता दें कि वर्ड में बनी हुई फाइल को क्या कहा जाता है? डॉक्यूमेंट कहते हैं। डॉक्यूमेंट्स कहते हैं। शाबाश, ठीक है, वेरी गुड। स्टार्ट करें जी। यस जी, लिखना शुरू कर दें। गुड। यस जी, स्कोर है आपका बाकिर बेटा 44 आपका स्कोर है। इस हिसाब से आपका स्कोर 50 से कम और 40 से ऊपर है, तो पैरामीटर के हिसाब से आपको 25 में से 20 नंबर दिए जा रहे हैं। ठीक है जी, शाबाश, थैंक यू।